Hope you all are enjoying, relaxing, and traveling the path of music with us. This whole initiative of creating awareness around mental health and well being by ANMPI has certainly lit up those little corners of the mind where, if we look, we will find some very, very beautiful times when the heart hummed a playful tune with a mischievous wink in the eye. कुछ लड़कियां लंबे रूट की बस होती हैं जो आसपास की सवारी नहीं उठाती। कुछ लड़कियां बनारसी साड़ियां होती हैं जिनको एक बार देखकर ही जी भर जाता है। कुछ लड़कियां लंबे रूट की बस होती हैं। कुछ लड़कियां लंबे रूट की बस होती हैं जो आसपास की सवारी नहीं उठाती हैं, जो आसपास की सवारी नहीं उठाती हैं। कुछ लड़कियां बनारसी साड़ियां होती है। कुछ लड़कियां बनारसी साड़ियां होती है जिनको एक बार देख कर ही जी भर जाता है, जिनको एक बार देख कर ही जी भर जाता है। कुछ लड़कियां नज्म होती हैं, जितनी बार भी पढ़ो और रोचक लगती हैं। कुछ लड़कियां तितलियां होती हैं जो बचपन की उम्र से ही किसी शौक के पीछे सारी उम्र सालों के पन्नों में कैद होकर रह जाती है। कुछ लड़कियां रंगीन मछलियां होती हैं। कुछ लड़कियां रंगीन मछलियां होती हैं जो मगरमच्छ की हंसी से घबरा कर सारी उम्र जाग कर ही बिता देती है। वो कुछ लड़कियां चंदन का पौधा होती हैं जो सांप को अपनी छाया में पालने का दम रखती है। कुछ लड़कियां सुनहरी फ्रेम में जड़ी रंगीन तस्वीर होती हैं जो किसी भी ड्राइंग रूम में सजाई जा सकती हैं। कुछ लड़कियां पश्चिम की हवाएं होती हैं जो बिना बोले सीने से लगकर चली जाती हैं। कुछ लड़कियां ज़मीर होती हैं जो हाथों का हिसाब मांगते मांगते अपने ही शरीर की सूली पर लटक जाती है। कुछ लड़कियां बेगम अख्तर की गजल होती है जो बहुत कम लोगों को समझ में आती है।
बस होती है। कुछ लड़कियां लंबे रूट की बस होती है, जो आसपास की सवारी नहीं उठाती, जो आसपास की सवारी नहीं उठाती,